चलिए फटाफट से हम चाय के लिए स्नैक बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने आटे में घी एक चम्मच आटे का लेप बना लिया। ये मैंने मैदा लिया जिसमें अजवाइन और नमक का आटा लगाया। उसकी 3 रोटियां बेलनी है और एक के ऊपर एक ये क्रीम लगा के फिर से बेल देना है। फिर कट करके इनकी छोटी छोटी मठरी बना लेनी है जो कि एकदम लेयर वाली मठरी बन के रेडी होगी। इनको फ्राई कर लेना है और बस तैयार हो जाती। बहुत ही अच्छी लगती, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी और चाय के साथ मज़ा ही आने वाला है। ऐसी लेयर्ड देख के ही खाने का मन करता है। इस तरह की ये बनने वाली है। तो मेरे यहाँ तो सारी ख़त्म हो चुकी है। ये परसों